He too did not rely on Nabam Rabia to injunct the Deputy Speaker from adjudicating the disqualification petitions on the ground that a notice of intention to move a resolution for his removal had been issued. This court instead granted an extension of time to the persons against whom disqualification petitions were filed to file their written submissions in view of the principles of natural justice. Based on the submissions which have been canvassed before us, we are of the view that the decision in Nabam Rabia merits reference to a larger bench because a substantial question of law remains to be settled. The following are our prima facie reasons for reaching this conclusion. I'll not read out all the reasons for the reference to a larger bench of Nabam Rabia, save and except to note one thing. It appears that the following aspects were not considered in Nabam Rabia. One, whether the temporary disablement of the functions of the Speaker under the 10th schedule is prone to misuse by MLAs who anticipate that disqualification petitions will be instituted against them or by MLAs against whom disqualification petitions have already been instituted. And two, whether a constitutional hiatus in the operation of the 10th schedule ensues because of the temporary disablement of the Speaker. To give quietus to the issue, we refer the following question and any allied issues which may arise to a larger bench. Whether the issuance of a notice of intention to move a resolution for the removal of the Speaker restrains them from adjudicating disqualification petitions under the 10th schedule of the Constitution. Then we have said that pending the decision of the larger bench, as an interim measure, adoption of the following procedure may subserve the objective of the 10th schedule, the symbols order, as well as Article 179C. It may also provide some amount of clarity and certainty. And the points which we have then made for the interim is that the investing of exclusive adjudicatory jurisdiction upon the Speaker to determine the complaints under the 10th schedule will entitle the Speaker to rule upon and decide applications questioning their jurisdiction. B. 1. The Speaker is entitled to rule on applications which require them to refrain from adjudicating proceedings under the 10th schedule on the ground of initiation. पर इस वक्त ये आपको बता रहे हैं बड़ी बेंच को सौंपा जाएगा महाराष्ट्र का मामला, जो कोर्ट का ये कहना है कि जो प्रोविजंस हैं उसका एमएलए गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन बड़ी बेंच को जाएगा। क्या कहा जा रहा है संजय? संजय जी हाँ, कोर्ट ने साफ कहा है कि नबम रेबिया मामले में जो सवाल उठाए गए थे उन पर अभी उस पर फैसले में और स्पष्टता की जरूरत है। जो नबम रेबिया मामले में फैसला सुनाया गया था वो एक परिस्थिति को लेकर था, लेकिन वैसे ही सिमिलर अगर अलग अलग तरह की परिस्थितियां हो उसको वो फैसला स्पष्टता नहीं देता है, उसमें कन्फ्यूजन है। लिहाजा उसे और स्पष्ट और विस्तृत और गहरा करने के लिए जरूरी है कि इसे और बड़ी बेंच को भेजा जाए। तो ऐसे में उम्मीद लग रही है कि जो ये कहा जा रहा था कि इस मामले को बड़ी बेंच को भेजा जाए तो उस पर सुप्रीम कोर्ट की ये संविधान पीठ सहमत हो गई है कि इस मामले को बड़ी बेंच को भेजा जाए, तो अब उम्मीद लग रही है कि 7 जजों की बेंच इस मामले पर इनिशियल सुनवाई करेगी। यानी मामला फिलहाल के लिए टल गया संजय? जी हाँ बिल्कुल, मामला फिलहाल टल गया है और इसमें वो जो सवाल जिनको आधार बनाकर याचिकाकर्ताओं ने अपनी आपत्तियां दर्ज कराई थी, जिसमें उद्धव ठाकरे ग्रुप के लोगों ने नबम रेबिया मामले की बहुत जबरदस्त उन्होंने पैरवी की और उसी के आधार पर इस मामले में निर्णय लेने की बात की, लेकिन अदालत ने कह दिया है कि नबम रेबिया मामले पर और स्पष्टता की जरूरत है, चूंकि ये मामला जो परिस्थितियां नबम रेबिया मामले की मणिपुर में थी उससे परिस्थितियां अलग हैं। वहां अध्यक्ष की बात थी, अध्यक्ष के अधिकार क्षेत्र की, यहां उपाध्यक्ष का अधिकार क्षेत्र है। ऐसा उपाध्यक्ष जिसकी विश्वसनीयता पर, जिस पर विश्वास नहीं है सदन को, उसको नोटिस भेजे जा चुके हैं। क्या वो ऐसी स्थिति में जिसमें उपाध्यक्ष पर विश्वास नहीं हो सदन का, क्या वो सदस्यों की अयोग्यता पर फैसला कर सकता है? इस पर अब सुप्रीम कोर्ट की बड़ी बेंच सुनवाई करेगी और वो तय करेगी कि इस मामले में अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, राज्यपाल, इनकी भूमिका कैसी और क्या होनी चाहिए। क्या कोई बड़ा संकेत इससे पढ़ा जा सकता है संजय, इस कमेंट से, स्पीकर की भूमिका को लेकर? इसमें बड़ा संकेत तो यही है कि हमें भी ये उम्मीद लग रही थी
कि इस पूरे फैसले में एक तो एकेडमिक होगा फैसला, इसमें योग्यता और अयोग्यता को लेकर कोर्ट फैसला नहीं देगा, क्योंकि किसी भी सदस्य को सदन में अगर सदन से अयोग्य घोषित करना है तो उसमें सुप्रीम कोर्ट की भूमिका नहीं है। सुप्रीम कोर्ट जब ये कहता है कि सभी को अपनी अपनी लक्ष्मण रेखा में रहना चाहिए, तो सुप्रीम कोर्ट स्पीकर के डोमेन में प्रवेश नहीं करेगा, यानी उस लक्ष्मण रेखा को नहीं लांगेगा। हालांकि ये कहा जा रहा था सरकार रहेगी या जाएगी, लेकिन हमें पहले से लग रहा था कि इसमें सबकी भूमिका को लेकर बात होगी, और अब तो कोर्ट ने उससे भी एक कदम आगे बढ़ के इनकी भूमिका को नए सिरे से परिभाषित करने को, नई लक्ष्मण रेखाएं खींचने का मन बना लिया है, और इसमें कहा कि जो दलीलें हमने अभी सुनी थी वो दलीलें हमें एक बार फिर कोर्ट में सुननी पड़ेंगी, और उसके साथ ही कोर्ट अब लार्जर एस्पेक्ट पर सुनवाई करेगा, ना कि इस मामले पर। इसके साथ ही कोर्ट ये देखेगा कि रात को या सुबह के तड़के शपथ दिलाना, इसके अलावा स्पीकर का फैसले को टाले रखना, या अयोग्यता के फैसले कैसे करने हैं, उस पर एक नए सिरे से नई गाइडलाइन आएगी और एक नया अध्याय लिखा जाएगा इस पर, जब लार्जर बेंच इस पर सुनवाई करेगी। फिलहाल यथास्थिति रहेगी, यानी जैसा चल रहा है वैसा ही। यानी स्पीकर की भूमिका को, जिस लक्ष्मण रेखा की आप बात कर रहे हैं, उससे अच्छे संकेत किस पक्ष के लिए आते हैं, उद्धव गुट के लिए या शिंदे गुट के लिए? इसमें सीजीआई ने अपने फैसले में यह भी कहा कि स्पीकर को हटाने के लिए अगर नोटिस दिया गया है, जैसा कि इस मामले में दिया गया था विधानसभा के डिप्टी स्पीकर को हटाने के लिए, तो क्या वो विधायकों की अयोग्यता की अर्जी का निपटारा कर सकता है? जो खुद सवालों के घेरे में हो वो दूसरे के सवालों के जवाब दे सकता है? ये इस मुख्य प्रश्न यही है। इसकी सुनवाई अब 7 जजों की पीठ करेगी। फिलहाल उस पर जो फैसला पूरा आएगा तब देखना होगा कि सरकार के असंवैधानिक होने के सवाल पर सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में क्या कहा है। फिलहाल अभी जो बातें सुनाई गई हैं उसमें सरकार की, शिंदे सरकार के वैध या अवैध होने को लेकर जो मुख्य याचिका थी, मुख्य प्रार्थना थी, मेन प्रेयर थी, उस पर अभी फिलहाल ये पता नहीं चला है, क्योंकि कोर्ट ने यहाँ पर नहीं बताया है, और साथ ही ये उसमें डिटेल जजमेंट जब आएगा तो उससे ही पता चलेगा कि आखिर उस मसले पर कोर्ट ने क्या कहा है। कहा जरूर होगा, क्योंकि मुख्य प्रार्थना है, मुख्य मेन पिटीशन का मुख्य प्रेयर है, तो यानी उस पर भी होगा। लेकिन इस नबाम रेबिया मामले पर क्या वो अध्यक्ष या उपाध्यक्ष, जिस पर खुद ही सवालिया निशान हो, जो सवाल के कटघरे में खड़ा हो, विश्वास के कटघरे में खड़ा हो, क्या उसको ये अधिकार है कि वो दूसरे विधायकों की योग्यता पर फैसला ले सके? इस पर एक बड़ा फैसला आएगा जिसकी रोशनी बहुत देर और बहुत दूर तक जाएगी, यानी समुद्र के किनारे खड़े रोशनी के मीनार की तरह होगा, लाइट हाउस की तरह होगा, जो दूर तक रास्ता दिखाएगा। संजय जी, इससे पहले कि पंकज और ऋतिक के पास जाऊं, जो मुंबई से हमारे दोनों सहयोगी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, स्पीकर जिसकी योग्यता को लेकर पहले से ही प्रश्न खड़े हैं, क्या वो विधायकों की योग्यता नहीं योग्य होने पर फैसला लेगा? इसमें एक सूरज की किरण खोजने की कोशिश शिंदे गुट करेगा? जी हाँ बिल्कुल, उसमें शिंदे गुट इसमें भी अपने लिए कोई पॉजिटिव चीज ढूंढेगा, और फिलहाल अभी जो फैसला सुनाया गया उससे तो सरकार पर किसी तरह का कोई संकट नजर नहीं आ रहा है।